हाय गाइस, आज हम फेटल डोपलर की ये मेरा पहला एपिसोड है। थोड़ी बहुत मिस्टेक्स तो होंगी, ऐसी बात नहीं। तो इसके अंदर फेटल डोपलर क्या होता है कि जब बच्चा होता है, जब वो माँ के पेट में होता है, तो उसकी दिल की धड़कन सुनने के लिए हम फेटल डोपलर यूज़ करते हैं। और जो फेटल डोपलर होता है वो क्या होता है मैं आपको अभी दिखाता हूँ। ये है डॉक्टर ऑडिन का फेटल डोपलर। ये है JPD 100E and it comes with a rechargeable battery. It has a large LCD display, easy to operate, accuracy for testing, built-in speaker और ऑल पैकेजिंग तो अच्छा है। ये इसके पीछे डिस्क्रिप्शन दे रखे हैं। Now you can safely listen to your unborn baby's heartbeat comfortably and privately at your own home. And the normal heart rate of an unborn baby is approximately 120 to 160 BPM। तो देखिए, जो नए कपल्स हैं और जिनके बच्चा होने वाला है एंड दे वांट टू हियर द हार्ट बीट ऑफ दियर बेबी, सो ये उनके लिए बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। और ये वैसे सस्ता मिल जाता है आपको ऑनलाइन मार्केटिंग के अंदर। ऑनलाइन पोर्टल्स जो होते हैं फ्लिपकार्ट, अमेज़ोन वगैरह पे MRP 7800, जो कि MRP बहुत आई है, लेकिन आपको ऑनलाइन पोर्टल पे काफ़ी सस्ता मिल जाएगा। चलो अब हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। फेटल डोपलर ये QC पास, हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। सॉरी गाइस, मैं एक ही हाथ यूज़ कर पा रहा हूँ क्योंकि मेरे पास कोई सपोर्ट नहीं है अभी, तो ये थोड़ा टाइम तो लेगा ही। ये हमने ये फाड़ दिया। पैकेजिंग है, इसको हम यहाँ पे रख देते हैं। यूज़र मैनुअल, डॉक्टर फेटल डोपलर इंस्ट्रक्शन मैनुअल। ये है अपना फेटल डोपलर, बहुत इजी टू यूज़ है। ये है इसका केबल, और कुछ है और कुछ नहीं है। यहाँ पे इसके डालते हैं सेल्स। अभी चेक कर लें कि इसके अंदर सेल्स हैं कि नहीं। ओ, रिचार्जेबल बैटरी है भाई, रिचार्ज कर सकते हैं हम इसे। और रिचार्जेबल बैटरी के लिए यहाँ से ये ऑन ऑफ का है, तो एक बार ऑन करके देखते हैं। वाह, इसका स्क्रीन डिस्प्ले है और ये आता है यहाँ पे। गाइस, हमने इसे ज्वाइन कर दिया। फेटल डोपलर हो गया। यहाँ से आप आवाज़ सुन सकते हैं, जैसे मैं यहाँ पर टैप करता हूँ तो बहुत क्लियर वॉइस है। यहाँ पे टैप करने पे, और इसके अंदर एक और ख़ासियत है कि मतलब जब अपन टैप करते हैं तो अब देखना, शोइंग 129, 130, 129। तो क्या होता है कि जब हम माँ के पेट में बच्चा होता है तो उसके ऊपर हम धीरे धीरे इस तरीके से उसको घुमाते हैं, और जहाँ पे बच्चे की हार्ट बीट होती है वहाँ से हार्ट बीट हमको सुनाई देती है, क्लियर, वो भी क्लियर।
गाइस ये चीज़ मैंने यूज़ करी है खुद की वाइफ पे, एंड दैट वाज बहुत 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 अच्छा मोमेंट था वो मेरे लिए। सो गाइस, एंड इट कम्स विद वन चार्जिंग केबल, नॉर्मल चार्जिंग केबल है, फ़ोन में लग जाता है, वही फ़ोन वाला है, इससे आप फ़ोन वगैरह सब चार्ज कर सकते हैं। ये अपना So guys, this is the Fetal doppler unboxing video. I hope you like this video. Please like and subscribe for more medical equipments.